एक बार जंगल में हर साल की तरह एक खास दिन आया, थैंकफुलनेस डे। इस दिन हर जानवर अपने दिल से उन चीजों के लिए शुक्रिया अदा करता था जो उसके पास थी। चीता ने अपनी तेजी के लिए, हाथी ने अपनी ताकत के लिए, चिड़िया ने अपने खूबसूरत पंखों के लिए और छोटा सा मोरचा चूहा ने अपने छोटे छोटे दाने मिलने के लिए शुक्रिया कहा। लेकिन जंगल का सबसे छोटा और शैतान बंदर मोमो बिल्कुल खुश नहीं था। वो बोला, मुझे क्यों शुक्रिया कहना पड़ेगा? मेरे पास तो कुछ खास है ही नहीं, ना ताकत, ना तेज दौड़, ना बड़े पंख, बस मस्ती और शरारतें। सबने कहा, मोमो आज दिल खोल के देखो, शायद कुछ दिखे। लेकिन मोमो ने मुंह फुला लिया और एक तरफ बैठ गया। शाम को जंगल में बड़ा सा थैंकफुलनेस सर्कल लगा। सब जानवर अपनी बारी आई और शुक्रिया बोला। शेर ने कहा, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने मजबूत दांतों और जंगल के साथियों का जो मुझे राजा मानते हैं। हिरण ने कहा, मैं शुक्रिया करता हूँ अपनी तेज छलांग और हरियाली के लिए। तभी मोमो की बारी आई। वो चुप रहा, फिर धीरे से बोला, मुझे पता नहीं क्या कहना है। सबने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा। तब एक पुराना कछुआ जो बहुत धीरे चलाता था बोला, मोमो, तुम्हारे पास एक चीज है जो किसी के पास नहीं। तुम हमेशा हंसाते हो। जब मैं थक जाता हूँ तुम मेरी तरफ कूद कूद के मजाक करते हो और मेरा मूड अच्छा हो जाता है। तुम्हारी मस्ती मेरी जिंदगी का सुकून है। एक छोटी सी तोतली ने भी कहा, और जब मैं उड़ना सीख रही थी और गिर गई थी तब तुमने मुझे अपने हाथों में उठाया और हंसा हंसा के हिम्मत दी। मोमो की आंखों में हल्की सी चमक आ गई। उस रात मोमो ने अपने छोटे से दिल से सबसे पहली बार सच्चा शुक्रिया बोला। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने हंसने वाले चेहरे, अपनी मस्ती और अपने दोस्तों का जो मुझे प्यार करते हैं। मैं शुक्रिया करता हूँ कि मैं मोमो हूँ और मैं जंगल को खुशी देता हूँ। सब जानवरों ने तालियां बजाई। शेर ने कहा, देखा मोमो, शुक्रिया सिर्फ बड़ी चीजों के लिए नहीं होता, छोटी छोटी खुशियां भी बहुत बड़ी होती है। उस दिन से मोमो हर सुबह उठकर सोचता, आज मैं किस किस को हंसा सकता हूँ। और जंगल में थैंकफुलनेस डे सिर्फ एक दिन नहीं, हर दिन बन गया। क्योंकि जब हम दिल से शुक्रिया करते हैं तो दिल खुश रहता है और जंगल और भी सुंदर हो जाता है।